लड़का ने चुपचाप अपनी अंदर की ताकत से जमीन पर पड़े सूखे पत्ते हटाने की कोशिश की, लेकिन अचानक वही पत्ते तेज हवा बनकर उड़ गए और इतनी दूर चले गए कि पास खड़े शिष्य मुश्किल से बच पाए। सबके मन में एक ही सवाल उठने लगा, क्या यही वह इंसान है जिसकी ताकत की कहानियां पूरे मार्शल संसार में फैली हैं? युवक खुद को कभी बड़ा योद्धा नहीं मानता था, लेकिन उसका अतूट उन घटनाओं से जुड़ा था जिन्होंने 3 साल पहले दुनिया बदल दी थी। 3 साल पहले एक निर्दयी दुष्ट ने अपनी भयानक शक्ति को पूर्ण कर लिया था और जैसे ही उसकी साधना पूरी हुई, उसने पूरे मार्शल संसार में तबाही मचानी शुरू कर दी थी। यहाँ तक कि 3 महान योद्धा मिलकर भी उसे रोकने में असफल रहे। जब तीनों योद्धा मरने के कगार पर थे, तभी एक व्यक्ति वहां आ पहुंचा और उसके आते ही तबाही थम गई। उसने उस बुरे आदमी को नहीं मारा, क्योंकि वह जानता था कि हर समस्या का हल हत्या नहीं होता, इसलिए उसने और खून बहाने से इनकार कर दिया। उसने सभी संप्रदायों से कहा कि वे अपने झगड़े भूलकर एक हो जाएं। उसका मानना था कि जब सब साथ खड़े होंगे, बुराई टिक नहीं पाएगी। इसी सोच ने मार्शल संसार को संभलने का मौका दिया। इसके बाद वह खुद सालों तक अकेले साधना करता रहा। संप्रदाय के बुजुर्ग गुरु ने उसकी सच्ची निष्ठा और मजबूत इरादे को देखकर उसे